आउज़बल् मनशतरम बसमिल्लर अल्हदल रबी वसलामद वसलम इश् आज हम सूर्ब के रकू नंबर सत्रह और अठारह का मतल करेंगे पहले पिछली नशस्त में पढ़े गए दोनों रकू का एक सा खुलासा पहली बात फज़ीलत अल्लाह तेकाम पर अमल करने से मशरूत है और किसी अज़ीम शख्सियत के साथ तले के महज की कोई हैसियत नहीं है असल अहमियत अल्लाह तला पर और योम आखिर पर ईमान रखने और अमाल सहले को अंजाम देने की है अगली बात हज़रत इब्राहीम इस्लाम ने हज़रत इसमाइल अलैहिस्सलाम के साथ मिल के खाना का बाकी तमीर की जो कि बनी नौ आदम के लिए एक मरकज और हर एक के लिए अमन और सलामती का मकाम है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मसाली तर्ज अमल का मुजाहरा किया और अल्लाह ताला ने उन्हें पेशवा मुकर्रर फरमा दिया अब कौन नहीं चाहेगा कि उनके नक्शे कदम पे चल के उन्हीं की तरह अल्लाह ताला के नमतें हासिल करें आखिरी बात कामयाबी का गुर अल्लाह ताला और उसका हबीब नबी करीम सल्ला वसल्लम की इतात और इतबा से है इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला अपने हबीब रहमतमीन नबी पाक सल्ला वसलम के तोफ़ैल हम सब को कुरान करीम का सही मफह मतफ़रमाएँ आइए मतल कुरान का आगाज़ करते हैं सरेल बकरा रकू नंबर सत्रह और अठारह जो कि आयात एक सौ बयालीस से एक सौ बावन पर मुश्तम हैं इसमें लास्ट रखमान रहीम सजाकुलोफा हाओ मेरा अब कहते हैं लोगों में से बेवकूफ मावल्लाबलाते मुलाती कान अलह किसने रू कर दिया उन्हें उस किबला से जिस पर ये थे कुल्लामर को वलमाब कह दें अल्लाह ताला ही के हैं मशरक़ व यह यहदी में यशाओ अला से मुस्तकीम हदायत फरमा देता है जो चाहता है सिरात मुस्तकीम की तरफ तो पहला लफ्ज़ जो अंडरलाइन है वल्ल वली से बना फेर दिया उनको टर्न दैम अवे दूसरा लफ्ज़ है किबलाते हिम उनका किबला उनकी सिमत या उनका रुख दे डायरेक्शन किबला के लफ्ज़ के जो लघवी मानी हैं वह सिमत के हैं लेकिन आम जबान में इसे मुराद वो जगह ली जाती है जिसकी तरफ नमाज में हम रुख करते हैं जब कहते हैं कि एक ऐसी सिमत है जिसको हमेशा मध्य नज़र रखा जाता है किबला को आप हदफ या वियन भी कह सकते हैं जिसे कोई भी शख्स या कोई भी कौम अपने मकसद के हसूल के लिए हमेशा पेश नज़र रखती है इस आयत में पहली बात किबला के बारे में है पहले वाले अहले किताब यानी बनी इसराइल का किबला बैतुलमकद्दस था और जब मुसलमान हिजरत करके मदीना मनबरा पहुँचे तो शुरू में एक मुखसर से अरसा के लिए वो भी इसी सिमत में मुँह करके नमाज अदा करते रहे ताहम जब अल्लाह ताला ने काबा की तरफ रख करने का हुक्म दे दिया तो अहमक और बेवकूफ लोगों ने तरह तरह के सवालत उठाना शुरू कर दिए बुनियादी तौर पर इस तरह के सवालत इलम की कमी की वजह से पैदा होते हैं जरूशलम बनी इसराइल का कौमी मरकज़ था जहाँ तक तक इस्लाम का तो ये पूरी इंसानियत के लिए एक दावत है ये एक आलमगीर पैगाम है इस लिहाज से क़बा एक आलमगीर मरक़ है और एक आलमगीर मरक़ के लिए ये ज़रूरी है कि वो किसी ख़ास कौम या ख़ास रसल के लिए नहीं बल्कि तमाम इंसानियत के लिए तमाम बनी आदम के लिए होता है और इसी मकसद की तकमील के लिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को काबा की तरफ रुख करने का हुक्म दिया जो कि नौ आदमी की मरकज़ीत का निशान है ये काबा अल्लाह ताला का पहला घर होने की वजह से एक मुनफरद अहमियत का हामिद है जिसे हजरत हजरतब्रमिला इस्लाम ने मक् मुकरमा में तमीर किया था और ये हमेशा से पूरी इंसानियत का मरकज़ रहा है सरे आलमरान आयत नंबर छियानवे में इसाद है बेशक बैत अवल जो वज़ा हुआ लोगों के लिए वो है जो मक् में है मुबारक और हदायत आलमीन के लिए इस आयत में जो दूसरी अहम बात है वो हदायत के बारे में है सराःलबरा आयत नंबर 120 के मुताबिक असल हदायत वही है जो अल्लाह की हदायत है और याद रखें हदायत इस दुनिया में होते हुए अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है और ये उसे मिलती है जो उसका तलबगार होता है शुरह शुरा आयत नंबर तेरह में शादाद है हदायत फरमा देता है अपनी तरफ कि उसको जो लो लगा लेता है इस आयत का आखिरी हिस्सा इस बात की निशानदेही है कि सिरा मुस्तकीम की हदायत का ताल्लक किबला की दुरुस्त सिमत के साथ है वक़ाल वसतन और इसी तरह हमने किया तो मैं एक उमत वस्त लेता शहदा से वजून रसूलो अलई कुम ताकि तुम हो शाहिद लोगों पर और रसूलो शाहिद तुम पर माजला तल्ला कुन लाई और नहीं किया हमने वो किबला जिस पर तुम थे इल्ला तब रसूल मईन कलब है मगर इसलिए कि हम मालूम करें कौन इतबाह करता है रसूल की और कौन है जो पलट जाता है अपनी एडियो के बल वास का लफज अंडरलाइंड है वस्त से बना दरमिया जगह जहाँ से तमाम अतराफ का फासला बराबर हो या आप इसे नुकता इतदाल भी कह सकते हैं मिडल वे और मिडल पॉइंट इक्वी डिस्टेंस और सेंट्रल पॉइंट भी आप कह सकते हैं जालना हमने किया हमने बनाया वी मेड यंग कलेबो, पलट जाता है घूम जाता है टर्न्स बैक आके बै है अपनी एडियम पर तो बुनियादी तौर पे आके बै का लफ्ज उल्टे पाँव फिरने के लिए बोला जाता है, हील्स। हैल्स ईमान बेवकूफ लोगों के जो अहफकाना सवालात हैं उन पर तवज्जो देने के लिए ज़रूरत नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से नादल करदा वही और रसूल की शक्ल में हदायत का मुकम्मल बंदोबस्त मौजूद है हमने तुम्हें तमाम अमतों के लिए मतदिल और आदिल बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाह बनो और रसूल तुम्हारे ऊपर गवाह हो तहवील काबा का मकसद तो महज ये देखना था कि कौन अल्लाह ताला के रसूल की इतबा करता है और कौन अपनी मन मर्जियाँ करता है क्योंकि रसूल की एतात दर हकीकत अल्लाह ताला की एतात है सुर न आयत आयतन अर्सी मेरे साथ है जो कोई इतिहात करता है रसूल की तहकीक उसने ऐता की अल्लाह ताला की और जो कोई मुंह मोड़े तो नहीं भेजा हमने आपको इन पर बतौर नगरान ये आयत जारी है व इनकानत का बी रतन अल्ला दीना हदल अगरचे बहुत बड़ी बात है स्वाय उनके जिन्हें हदायत दी अल्लाह ताला ने ममा कान अल्लाह जिया ईमान कम नहीं है कि अल्लाह तयाया कर दे तुम्हारा ईमान बिन ना से लाऊफ रहीम बेशक अल्लाह ताला लोगों के साथ रऊफ है रहीम है लकबीर कबर से बना जरूर एक बड़ी बात सर्टनली अग्रेड थिंग जिया कर दे जहा कर दे लेट गो वेस्ट लाराउफ रऊफ से मुराद एक ऐसी हस्ती है जो ऐसे तमाम अमूर को दूर कर दे जो नुकसानदह हों और आमतौर पर इसका तर्जमा किया जाता है शफकत फरमाने वाला फुल ऑफ काइंडस अब गौर कीजिए कि कबायली, नस्ली या कौमी मफ़ादात पे मबनी निज़ाम की बजाय एक मरकज के साथ वाबस्ता हो जाना एक मुश्किल काम है लेकिन उन लोगों के लिए नहीं है जो राय रास्त पे हैं क्योंकि उनमें ऐसा रास्ता इख्तियार करने की हिम्मत होती है वो अल्लाह नुसरत की वजह से मखालफ के कोसराज से महफूज रहते हैं कद बावज है कफिस फिस तहकीक हम देख रहे हैं पलटना तुम्हारे रोह का आसमान में फलन वल्ल जन्ना का केबला तन तर्ज आह सो हम आपको फेर देंगे आपकी रजा के किबले की तरफ फवल वजह का शत हराम बस फेर लो अपना रुख मस्तल हराम की तरफ वह है सो माँ कुन तम फवल्लू वजू और जहाँ कहीं भी तुम हो तो फेर लो अपना रुख उसी की तरफ न रा हम देखते हैं वी सी तुम्हारा पलटना फिरना टरने वजह का तुम्हारा चेहरा या तुम्हारा रुख योर फेस फलन वल्ल जन्ना का बस हम फिर देंगे तुझको फवल्लू सुफेर लो सु की तरफ शरा शो जहाँ कहीं जिस जगह और इंग्लिश में कह सकते हैं वेर एवर हमने आपकी ये बेताबी देखी है कि काबा को मरकज मुकर किया जाए इसलिए हम हुक्म देते हैं कि आप अपना रुख मस्तल हराम की तरफ आप लोग जहां कहीं भी हो अपने रुख को इसी मरकज की तरफ मरकूज रखें आयत जारी है वह इनताबा मर रब हैं और बेशक जिनको दी गई किताब खूब जानते हैं कि यह हक है उनके रब की तरफ से वह मल्लाब और नहीं अल्लाह तला गाफर इससे जो अमल ये कर रहे हैं ऊतू दी गई या दिए गए वर्गेवन अब हकीकत ये है कि जिन लोगों को आसमानी किताबें दी गई थी वो बखूबी जानते हैं कि यह पैगाम अल्लाह ताला की तरफ से है और उनकी किताबों में इस बात का ज़िक्र मौजूद है लेकिन वह अपने हट दर्मी और तसब की वजह से इनकी मुखालफत करते रहेंगे अल्लाह तरमाते हैं कि हम इनके तमाम कामों से वाकिफ है वालता दीना अब तब बेकुल्ले आज या तिम माह ताबे तक। और अगर आप ला दें जिन्हें दी गई किताब हर एक निशाने नहीं वो इतबाह करेंगे तुम्हारे किबले की वमा अंता बेताबिन किबला तुम और नहीं है कि तुम इतबाह करो उनके किबले की वमा बाज हम बेताबिन किबलाताबाज और नहीं इन में से कोई इतबाह करता दूसरे के किबले की वाला ने तबाह ता वाह हम बदमा जहाँ का मिन और अगर आपने इतबाह की इनकी ख्वाहत की बाद इसके कि आ चुका आपके पास इलम इ ना का इज़ल्ला मेरा ालमीन बेशक तब आप हो जाएंगे ज़ालमीन में से लाइन अगर या अलबत्ता इवन इफ इव। आताइता तुम आओ रुकम अब हकीकत यह है कि जहाँ ज़िद और तसब हो, वहाँ पर दलाइल बेअसर हो जाते हैं लिहाजा अगर आप तमाम ममकना शाहिद और दलाइल एक साथ भी पेश कर दें तब भी अह किताब आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे बल्कि वो आपको अपने किबले की पैरवी करने का पर इसरार करते रहेंगे और आप तो ऐसा कर ही नहीं सकते क्योंकि आपका किबला वही लहिया के जरिए से मुतन कर दिया गया है अभी अजीब बात है कि यहद ना इस्लाम की मखालफत में तो बड़े मुतफिद हैं लेकिन इनके अपने किबले भी अलग अलग हैं और फ़र्ज़ करें अगर आप इल्म हकीक़ी हासिल हो जाने के बाद उनकी ख़्वाहिशात की तरफ मायल महसूस करते हैं तो जाहिर है हक़ की नफ़ी करके आप अपने आप को नुकसान पहुँचाए हज आंबर पच्चीस में इशाद है बेशक जो कुफर कर रहे हैं और रोक रहे हैं अल्लाह ताला की राह से और मशदल हराम से जिसे हमने कर रखा है लोगों के लिए मसावी वहाँ पे रहने वालों के लिए और परदेसियों के लिए और जो कोई इरादा रखता है इसमें इलाहाद का जुल्मन हम मजा चखाते हैं उसे अजाब अलमनाक से अल्लाना तय नमकताबा या रफ़ून कमा या रफ़ून अबना अहम जिनको हमने दी है किताब वो पहचानते इसको डहसे पहचानते हैं अपने बेटों को वान्ना फ़री का मिन हमला यक तुम अलक़ का वम यामोन और बेशक एक फ्री के नमे से ज़रूर छुपाता है हक को और उन्हें मालूम है अलक्ब का अला तक अन्ना मिनलम तरीन हक़ है तुम्हारे रब की तरफ से पसंद ना हो जाना तुम तुरद करने वालों में यारिफो फोना हो पहचानते हैं उसे दे रिकनाइज अब ना हम अपने औलाद अपने बेटे देर सन और देर चिल्ड्रन लक तुमुना कि छुपाते हैं शोरली दे कंसी मुमतरीन शक और झगड़े में पढ़ने वाले अब ये अहले किताब इस बात को इस तरह पहचानते हैं जैसे वो अपने बच्चों को पहचानते हैं तो हम इनमें से एक ग्रोह जानबूझ कर इस हकीकत को छुपाता है कुरान और साहब कुरान के साथ भी इनका रवैया यही है बकरा आयत नंबर उनानवे एटी नाइन में मजकूर है और जब आई इनके किताब अल्लाह तला की तरफ से मुसदक है उसकी जो उनके पास है और जे रहे इससे पहले फतेह मांगते काफरों पर तो जब आ पहुंचा उनके पास वो जिसको पहचान लिया उन्होंने कुफर किया उसके साथ सोलानत है अल्लाह ताला की काफ्रीन पर ये पैगाम और ये पैगाम्बर अल्लाह ताला की तरफ से है इन हक के बारे में इन लोगों की बातों की वजह से ना तो किसी झगड़े में पढ़ने की और ना ही किसी शक व शुबा करने की ज़रूरत है वाले कुल में तो हवा मीहा फस्ता बिकल खैरत हर एक के लिए एक जोत है और वो उसी की तरफ फिरता है बस सबकत करो बल्हाइयों में आय न माता कूनो उ बेकुमल्ला जमीया जहां कहीं भी तुम हो ले आता है अल्लाह ताला तुम सबको इन अल्लाह शैन कदीर। बेशक अल्लाह ताला हर शय पे कदीर है बिजातुन चेहरा फेसिंग बेरिंग मोवली वो उसी की तरफ हो जाता है या उसी की तरफ फिर लेता है कैसे उसी की तरफ रुख कर लेता है टर्न टू एट फसता बेकू बस आगे बढ़ो सलाई के काम गुड डीड्स अब एक मरकज की बहुत अहमियत है लेकिन मरकज बजाते खुद कुछ नहीं होता क्योंकि महज चंद्र सुमात अदा करने से मकसद हासिल नहीं हो जाता जो चीज वाकयाता अहम है वो ये है कि आपकी जात बनी नव आदम की भलाई करने में दूसरों से कितनी आगे है क्योंकि तरक्की पाने के लिए इंसानी अफलाह बाबूद में एक दूसरे से मसाबकत करना और अपनी बातनी साहित्यों की नशोनमा करना बहुत ज़रूरी है सहेल बकरा आयत नंबर एक सौ सतर में इर्शाद है नहीं है यही नेकी कि तुम्हारा रुख हो मशरक और मगरब की तरफ लेकिन नेकी तो ये है ईमान लाएँ अल्लाह ताला पर, जोम आखिर पे, मलाइका पे, किताबों पे और नबियों पर और दे माल उसकी मोहब्बत में करीब रिश्तेदारों यतीमों मस्किनों मुसाफरों और हाजतमंदों को और गर्दने छुड़ाने में और कायम करें सलात और अपनाएं तरीक़ात और पूरा करें अपने ऐद जब भी ऐद करें साबर रहें सख्ती में तकलीफ़ में और जंग के मौके पर ऐसे हैं सच्चे और यहीं हैं तकवा पाने वाले अब अगर आप इस मकसद को जहन में रखते हैं तो आप जहां कहीं भी होंगे और जो कुछ भी करेंगे अल्लाह का निजाम आपको एक मुतहद जमात बना देगा क्योंकि इतिहाद या हम आहंगी का इनसार मकसद के इतफाक पे है ना कि कौमी या नस्ली तौर पर मुशतरक होना अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादर है उन्होंने हर चीज़ की मकदार मुक्रफरमा दी हैं और मुश्तफिया और वाकत उन्हीं के मुताबर पजीर हो रहे हैं और होते रहेंगे वमिन है सुफव का शतर मस्जुल हराम और जहाँ से भी तुम निकलो सो तो फेर लो अपना रुख मस्जुद हराम की तरफ वाहिनक मबल बे गाफिर और बेशक यही हक है तुम्हारे रब की तरफ से और नहीं है अल्लाह ताफुल उससे जो तुम कर रहे हो फवल ले सो फेर लो आम आमगी हासिल करने का अमली तरीका यह है कि मंजिल के सफ़र में अपनी तवज्जो उस मकसद पे मरकोज रखी जाए जो अल्लाह ताला त आपके लिए मस्त हराम की शक्ल में मुकर्र की है याद रखें ये पैगाम हक पे मबनी है और हमारे रब की तरफ से है और इस बात से खबरदार रहें कि हमारा कोई भी अमल अल्लाह ताला से तोशीदा नहीं है वमिन हाई सो खराइता फवल जहाँ का शतमस हराम और जहाँ से भी तुम निकलो सो फेर लो अपना रुख मसलराम की तरफ वह हाई सो माकुन फवल्लु वजुह कम शत रहो और जहाँ कहीं भी तुम हो सो फिर रखो अपना रुख उसी की तरफ यकून अल ना से खुद जा ताकि ना हो लोगों पर तुम पर कोई खुजतना जलाम हूं इनके जो इनमें से ालम हैं फला तख्श हम बख्श नहीं बस मत ख़शियत रखो इनकी और मुझसे ही खुशियत रखो वालमा नहमत अलकुम वाल तख्ता दून और इसलिए कि मैं तमाम कर दो तुम पे अपनी नहमत और ताकि तुम हदायत याफ्ता हो जाओ खुद जा, जा दलील हुज्जत एनी आर्गुमेंट ले तिम मैं पूरी कर दू परफेक्ट इस तरह से मकम्मल यह तमाम लफ्ज़ इस तरह से मकम्मल हो जाना कि इसमें किसी तरह का ऐब ना हो तहता दूं हदायत पा जाओ अब जिंदगी के सफर को आसान बनाने के लिए जरूरी है कि आप जहां कहीं भी हों अपनी तवज्जो मसद अलहराम की तरफ मरकूज रखें अगर आप इस पैगाम हक यानी कुरान करीम पर अमल करेंगे तो उसके नतज इतने शानदार होंगे कि उन लोगों के लिए जो आपसे इस पैगाम की सच्चाई के बारे में इतलाफ करते रहते हैं कोई दलील बाकी नहीं रह जाएगी ऐसे लोगों की परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है जरूरत सिर्फ इस अमर की है कि अल्लाह तला के अहकाम जो हैं उनका पूरी तरह से ख्याल रखा जाए ताकि उसका फजल कामल हो जाए और तुम हदायत याफ्ता हो जाओ कुम जैसे हमने भेजा तुम एक रसूल तुम्ही में से यतलू अल ना और जो जककी किताबा वल हिकमा तलावत करता है तुम पे हमारे आयात तजकिया करता है तुम्हारा और तालीम करता है तुम्हें किताबोत वजालकुम मालम तक उनम और सिखाता है तुम्हें जिसका तुम इलम नहीं रखते अस को रखो बस याद रखो मुझे मैं याद रखूँगा तुम्हें फशरूली वाला तकफरून और मेरी शुक्रगुजारी करो और ना शुक्री मत करो अरसल ना हमने भेजा बीसेंट य तलु तलु से बन पढ़ सुनाता है ताकि तुम लोग उसे समझ कर अमल पैरा हो जाओ रिसाइड अश ठीक से इस्तेमाल करो हदायत और रहनमाई के इस मकसद की तकमील के लिए हम एक रसूल भेजा है ताकि वो तुम्हें हमारी निशानियों से रोशनास कराए ये रसूल तुम्हें बढ़ाई के कामों में आगे बढ़ने कवानी अलैया पे अमल करने और इनके पसे पर्दा हमतों से आगाह करता है बुनियादी तौर पर यह रसूल तुम्हें उस तर्ज ज़िंदगी की तालीम देता है जिसकी बदौलत तुम्हारी सालायतों में निखार पैदा हो जाए और तुम लोग अपनी जिंदगी का मकसद हासिल कर लो ये रसूल आप लोगों को सब कुछ सिखा रहे हैं जिसके बारे में तुम्हें कोई लम नहीं था अब जो टर्मिनोलॉजी है फस करूनी तुम मुझे याद रखो मुझे याद रखने का मतलब यह है कि तुम्हें इस पैगाम्बर से सीखना है और जबता एलिई पे अमल करने के लिए उसके हदायात पे उसके बताए गए तरीके कार के मुताबिक अमल करना है अगर तुम ऐसा करते हो तो इसका मतलब यह है कि तुम मेरी एतात कर रहे हो क्योंकि अल्लाह ताला के रसूल के एतात दर हकीकत अल्लाह की एतात है और दूसरा लफ्ज़ है अज को मैं तुम्हें याद रखूँगा लिहाजा जब तुम कुरानी करीम पर इस रसूल के तलीम करदा तरीक़े के मुताबिक अमल करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे तो अल्लाह ताला तुम्हारे हकूक़ की हिफाजत फरमाएगा और तुम्हें इज्जत और बुजुर्गी अता फरमाएगा मुख्तर सा खुलासा इन दोनों रकू का शरात मस्कम की हदायत का तल्लक किबला की दुरुस्त सिमत के साथ है तहवील काबा का मकसद तो ये देखना था कि कौन अल्लाह ताला के रसूल की तबाह करता है और कौन अपनी मन मर्जी करता है हकीकी ईमान वालों को कोई मुश्किल पेश न आए, जबकि मन के खोटे उलझन का शिकार होकर बेवकूफों की तरह सवाल करते रहे नह आदम के लिए बेत अव्वल वही है जो मक्का में है और ये सब लोगों के लिए मरकज हदायत और सलामती तो है इसलिए तमाम मुसलमान जब भी नमाज के लिए खड़े होते हैं तो अपना रुख मसन हराम की तरफ करते हैं मन का किबला दुरुस्त कर लेने से वो तमाम अमूर जो रूहानी तरक्की में रुकावट हैं दूर हो जाते हैं और अल्लाह ताला की रहमत आपके शामिल हाल हो जाती है अल्लाह ताला ने कमाल मेहरबानी से अपना रसूल मबूस फरमाया जो लोगों को अल्लाह ताला से ताल्लुक़ कायम करने और अपना मकसद आजाद हासिल करने की अमली तालीम देता है कामयाबी के हसूल के लिए कुरान करीम को सीखना और उस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि सलीलम की सीख तजबा की रोशनी में अमल करना लाजम है अल्लाह ताला हम सब को कुरान करीम को समझने और उस पर नबी पाक सल्हल वम के सुनत मबारक के मुताबिकमल करने की तोफीक़ का नायफम है सदाकलम सल्ल तला हबीबे ही محمد وعليه وسلم